आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको अपने जियो फोन नेक्स्ट में यहाँ पर कॉल रिंगटोन प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि कॉल आने पर अगर आपको रिंगटोन का साउंड नहीं आता है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करना है और अगर आपका यहाँ पर DND यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब ऑन है तो आप इसे बंद कर दीजिए। उसके बाद सेटिंग्स को ओपन करिए। यहाँ पर आपको चेक करना है, नीचे स्क्रॉल करके एक साउंड का ऑप्शन, साउंड पर क्लिक करिए। उसके बाद अगर आपका कॉल वॉल्यूम इस टाइप से लो है तो यहाँ पर आप इसे इस टाइप से इंक्रीज करिए। उसके बाद नीचे आकर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ़ोन रिंगटोन का। फ़ोन रिंगटोन पर क्लिक करके अगर आपका यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन यानी कि नन सेलेक्ट है तो आपको रिंगटोन का साउंड यहाँ पर नहीं आएगा, क्योंकि आपने कोई साउंड सेलेक्ट कर नहीं रखा है। यहाँ पर तो कोई रिंगटोन आप सेलेक्ट कर सकते हैं, उसके बाद ओके कर दीजिए। तो यानी कि आपको नन का ऑप्शन सेलेक्ट नहीं रखना है, यहाँ पर कोई रिंगटोन सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए। उसके बाद आप बैक आ सकते हैं और बैक आने के बाद आपको ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस पर क्लिक करना है। सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करिए उसके बाद, और नीचे आपको मिलेगा अपने फ़ोन का डायलर यानी कि फ़ोन के नाम से, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप का ऑप्शन आएगा तो आप फोर्स स्टॉप कर दीजिए। उसके बाद स्टोरेज एंड कैशे पर क्लिक करके आपको क्लियर स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, तो क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। ये सब सेटिंग्स करने पर आपकी कॉल रिंगटोन की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। आप चेक कर सकते हैं, अब कॉल का साउंड आने लग जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।